ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଏହି ମଡ୍ୟୁଲରେ ଇମ୍ପ୍ରେସର ଏଡଭାନ୍ସ ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଶିଖିଯାଇଛ। ଏହି ଏଡଭାନ୍ସ ମଡ୍ୟୁଲ ଏଇଠାରେ ଶେଷ ହେବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଲିଖିତ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ ଯାହାକୁ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷା ଦ୍ୱାରା କରାଯିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ ଅପସନ କ'ଣ? ସ୍ଲାଇଡ୍ ସୋ କରିବା ସମୟରେ ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ। ଯେହେତୁ ଏଥିରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଅପସନ ରହିଥାଏ, ତେଣୁ ତୁମେ ତୁମର ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଆମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଟ୍ରାଞ୍ଜିସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସ୍ଲାଇଡ୍ ଟ୍ରାଞ୍ଜିସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ସ୍ପେଶାଲ ଇଫେକ୍ଟ ଲଗାଇପାରିବ, ଯେମିତିକି ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ସୋର ସ୍ପିଡ଼କୁ ଡିଫାଇନ୍ କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ସୋ କରିବା ସମୟରେ କିମ୍ବା ସ୍ଲାଇଡ୍ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ସମୟରେ ସେଠାରେ ଥିବା ଲିଷ୍ଟରୁ ସାଉଣ୍ଡ ଦେଇପାରିବ ଇତ୍ୟାଦି। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ମିନିମାଇଜ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ମିନିମାଇଜ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନର ଫାଇଲର ସାଇଜ୍କୁ କମାଇପାରିବ କିମ୍ବା ସଙ୍କୁଚିତ କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ତୁମର ଇମେଜ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ଚିତ୍ରକୁ ସଙ୍କୁଚିତ କରିପାରିବ ଏବଂ ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନର ସମରୀକୁ ଦେଖିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଡିଜାଇନ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସ୍ଲାଇଡ୍ ଡିଜାଇନ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ର ଡିଜାଇନ୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ମାଧ୍ୟମ ବ୍ୟବହାର କରି ଇମ୍ପ୍ରେସର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜି ତୁମେ କ'ଣ ଶିଖିବ ତାହା ଜାଣିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ କିଛି ଅପସନର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ, ଯେମିତିକି ରିହର୍ସ ଟାଇମିଂ, କଷ୍ଟମ ଆନିମେସନ୍, କଲର୍ ରିପ୍ଲେସର୍, ଏରିଆ, ସମରୀ ସ୍ଲାଇଡ୍, ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ ସ୍ଲାଇଡ୍, ମାଷ୍ଟର ପେଜ୍, ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍, ଟେମ୍ପ୍ଲେଟ୍ସ, ହାଇପରଲିଙ୍କ, ଗ୍ରିଡ୍ ଏବଂ ଡାଇରେକ୍ଟ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଫାଇଲ୍ ବିଷୟରେ ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ପ୍ରଥମେ ଯାଅ ଏବଂ ଚାରୋଟି ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କର। ଧ୍ୟାନ ରଖିବ କି ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ଲାଇଡ୍ର ଡିଜାଇନ୍ ଅଲଗା ଅଲଗା ହେବା ଦରକାର। ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମେ ଲେଆଉଟ୍କୁ ଯାଇ ଟାଇଟଲ୍ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷା ବିଷୟରେ ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର। ତାପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫର ଲାଇନ୍ରେ ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍ ଏବଂ ଫଣ୍ଟ କଲର୍ର ଫର୍ମାଟିଂ କିପରି କରିବ ଦେଖାଅ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି, ତେବେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ନେବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍କୁ ଆଣି ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ ଚାରୋଟି ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନସର୍ଟ କର। ଏବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ଏଇଠାରେ ଆମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଡିଜାଇନ୍ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଡିଜାଇନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଏଇଠାରେ ଲୋଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଏଠାରେ କ୍ୟାଟାଗୋରୀରୁ ଗୋଟିଏ କ୍ୟାଟାଗୋରୀକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ ଟେମ୍ପ୍ଲେଟ୍ସରୁ ଗୋଟିଏ ଡିଜାଇନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେହି ଡିଜାଇନ୍ଟି ଏଠାରେ ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ପ୍ରେସ୍ କର।
या द्वारा प्रथम स्लाइड रो डिजाइन सही परी होई जिवो सही परी सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट करो तापरे राइट क्लिक करो तापरे स्लाइड डिजाइन ऊपर क्लिक करो एबे इठारे लोड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एवं एठारु कैटेगरी रो आउटे कैटेगरी को सिलेक्ट करो एवं गोटे टेम्पलेट्स रो गोटे डिजाइन को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक तापरे ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो एबे सही स्लाइड टी इठारे आसी जिवो प्रीव्यू विंडो रे एबे ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो या द्वारा सही स्लाइड टी सही डिजाइन अनुसार होई जिवो से परे तृतीय स्लाइड ऊपर राइट क्लिक करो स्लाइड डिजाइन को क्लिक करो तापरे लोड ऊपर क्लिक करो एबे आ गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो टेम्पलेट्स रु एबळी बारे आ गोटे डिजाइन को सिलेक्ट करो तापरे ओके बटन को प्रेस करो तापरे ओके बटन को आउथरे प्रेस करो तृतीय स्लाइड रो डिजाइन सही बळी होई जिवो से परी चतुर्थ स्लाइड ऊपर राइट क्लिक करो तापर स्लाइड डिजाइन पर क्लिक करो एबे इठारे लोड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एबे इठारु आ गोटे डिजाइन को सिलेक्ट करो या परे ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो एठारे से डिजाइन टी आसी जिवो एबे ओके बटन को आउथरे प्रेस करो या द्वारा चतुर्थ स्लाइड रो डिजाइन सही बळी होई जिवो वर्तमान तुमे देखि पारिबो एठारे प्रथम स्लाइड रे किछ टेक्स्ट टाइप होई छि तुमे ए टेक्स्ट गुडी करो फॉर्मेटिंग मध्ये कहि पारिबो एथि पई या ऊपर क्लिक करो एवं ए टेक्स्ट गुडी को अर्थात पैराग्राफ को सिलेक्ट करो एबे एथिरे फॉर्मेटिंग करबा पई तुमे प्रथमे बोल्ड ऑप्शन को जाई बी ऊपर क्लिक करो या द्वारा या बोल्ड होई जिवो जे बळे तुमे देखि पारु छ से बळे याकु पुनर्बार सिलेक्ट करो एवं याकु इटैलिक करिया पई आई ऑप्शन ऊपर क्लिक करो एवं अंडरलाइन पई यू ऊपर क्लिक करो वर्तमान तुमे देखि पारिबो तुमे करथिबा फॉर्मेटिंग अनुसार तुम पैराग्राफ रो फॉर्मेटिंग हो जाई छी एवं जदि तुमे चाहिबो एरो टेक्स्ट रो कलर को परिवर्तन करिवा पई तेबे तुमे प्रथमे तुम्हारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जे भली वीडियो रे देखा जाई छी ता परे फॉन्ट कलर ऑप्शन पाखर थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो या परे एठारो गोटे कलर को सिलेक्ट करो या द्वारा तुम फॉन्ट रो कलर चेंज होई जिवो एई परि भाब रे तुमे स्लाइड रे डिजाइन परिवर्तन करि परिबो एवं फॉर्मेटिंग मध्ये करि परिबो कौन तुम्हें माने समस्ते तुमको कुहा जाइथिबा काम करि परिबो कि नाही वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम्हारो प्रत्येक स्लाइड पई मास्टर पेज को चेंज केमिति करिबो देखाओ एवं कुह एहा करिबा द्वारा कौन हैला जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो वर्तमान कस्टम एनिमेशन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुमे देखि परिबो एठारे प्रथम स्लाइड रे किछि टेक्स्ट टाइप कराई छि एवं द्वितीय स्लाइड इठारे अछि या को प्रथमे ब्लैंक स्लाइड करो एवं ड्राइंग टूल बार को जाई गोटे शेप को सिलेक्ट करो एवं एठारे गोटे ड्राइंग तैयारी करो जे भले इठारे गोटे स्माइली फेस तैयारी कराई छि एबळे बारे से परे तृतीय स्लाइड को क्लिक करो एवं याको ब्लैंक स्लाइड को परिवर्तन करो लेआउट रु एबे पुनर्बार ड्राइंग टूल बार को जाई इठारे गोटे शेप को सिलेक्ट करो एवं ताको इठारे तुम स्लाइड रे तैयारी करो एबे या मध्ये रे कलर फिल करिवा पई लाइन एंड कलर टूल बार को जाई करि परिबो इठारे डाण पाख थिबा इठारे कलर को फिल करो गोटे कलर को सिलेक्ट करी एबे चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट करो
एवं तुम्हें देखि पारिबो ए गोटे टाइटल स्लाइड अटे एबे एठारु लेआउट रु एठे टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एठे टाइटल जगह क्लिक कर एबे इनसर्ट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर तापर पिक्चर ऑप्शन रु फ्रॉम फाइल को गोटे थर क्लिक कर एठारु गोटे चित्र को सिलेक्ट कर तापर ओपन ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो ए चित्रटी केवल टाइटल जगह आसी कारण तुम्हें टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट कर तेणु प्रथम यहाँ डिलीट कर तापर तुम्हारा कर्सर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर पिक्चर ऑप्शन को जाओ एवं फ्रॉम फाइल को सिलेक्ट कर तुम आगे जो बॉक्स ओपन हेबो से गोटे चित्र को सिलेक्ट कर तापर ओपन ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो तुम्हार स्लाइड रे सही चित्रटी इनसर्ट हो वर्तमान प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एथिरे कस्टम एनिमेशन को लगवाप प्रथम स्लाइड शो को सिलेक्ट कर तापर कस्टम एनिमेशन को क्लिक कर एबे इठारे टाइटल जगार जो टेक्स्ट लिखा जा सिलेक्ट कर तापर कस्टम एनिमेशन थिबा एड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे विभिन्न स्टाइल रही जेकोसी गोटे एनिमेशन स्टाइल को सिलेक्ट कर तार प्रिव्यू देखि पार एवं स्पीड मध्य तुम्हें सिलेक्ट कर पार स्लो मीडियम इटे मीडियम को सिलेक्ट कर एवं ओके बटन को प्रेस कर से भाई द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट कर यार चित्र को सिलेक्ट कर तापर एड उपर क्लिक कर एबारू गोटे एनिमेशन स्टाइल को सिलेक्ट कर तुम इच्छा अनुसार तापर स्पीड या को परिवर्तन करी मीडियम को कर तापर ओके बटन को प्रेस कर एबे तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट कर तापर चित्र को सिलेक्ट कर तापर एड उपर क्लिक कर एबे इठारे आ गोटे एनिमेशन स्टाइल को सिलेक्ट कर स्पीड को परिवर्तन करी मीडियम को कर तापर ओके बटन को प्रेस कर से परी चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट कर तापर चित्र को सिलेक्ट कर तापर एड उपर क्लिक कर एबे एठारे आउ गोटे एनिमेशन स्टाइल को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो देखा इटार चेक करी परिबो तापर स्पीड को परिवर्तन करी मीडियम को कर तापर ओके बटन को प्रेस कर वर्तमान तुम्हारा प्रत्येक स्लाइड रे एनिमेशन लागी जाए एबे F5 बटन को दबाओ स्लाइड शो पाई एवं तुम्हारा एनिमेशन गुड़ी को तुम्हें चेक करी परिबो स्लाइड शो करी जो भली तुम्हें वीडियो रे देखी पारु छो ए भली तुम्हें प्रत्येक स्लाइड को चेक करी देखी परिबो तुम्हारा एनिमेशन को एबे गोटे थर एस्केप बटन को दबाओ एपरि भाव रे तुम्हें कस्टम एनिमेशन ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो वर्तमान तुम्हें समस्ते जाओ एवं गोटे नुआ स्लाइड इनसर्ट करो एवं सेथिरे कोनसी चित्र को इनसर्ट करो एवं तापरे तहार फॉर्मेट को चेंज करो वर्तमान तुम्हें कलर रिप्लेसर ऑप्शन को केमिति व्यवहार करिबो देखाओ एवं कुह एहा करिबा द्वारा कोन हेउछि जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देख वर्तमान कलर रिप्लेसर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम एठारे गोटे चित्र को सिलेक्ट कर जेउथे तुम्हें कलर रिप्लेसर ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई चाहुछ एबे इठारे चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट कर या परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर या परे कलर रिप्लेसर ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठारे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें देखि पारिबो गोटे पिपेट रो ऑप्शन रही या को गोटे थर क्लिक कर
यापर तुमर चित्ररु जो कलर को परिवर्तन करिया पई चाहुछ ताकु सिलेक्ट कर। या द्वारा सही कलर टी सर्च कलर हिसाब से आसीज एवं रिप्लेस विथ जगार तुम्हें जेकोसी गोटे कलर को सिलेक्ट कर तुम्हें नहीं कलर को परिवर्तन करने पर रिप्लेस उपरे गोटे थर क्लिक कर। या द्वारा तुम्हें देखिपार तुम चित्ररु सिलेक्ट कर कलर टी तुम्हें दे कलर द्वारा रिप्लेस हो जो भाई तुम्हें भिडियो देखिपार एपरी भाव तुम्हें कलर रिप्लेसर ऑप्शन को व्यवहार कर तुम चित्रर कलर को परिवर्तन करी। वर्तमान जाओ एवं तापरे समस्त स्लाइड गुड़ी करे स्लाइड ट्रांजिशन रो व्यवहार करी देखाओ। यही वीडियो को देख जदि तुमको किसी असुविधा वर्तमान स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन रो व्यवहार करने पर तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को स्लाइड शो ऑप्शन को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर। तापर स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन को क्लिक कर। एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर। एथिरे स्लाइड ट्रांजिशन देवा पाई प्रथमे टाइटल बार को सिलेक्ट कर। तापर स्लाइड ट्रांजिशन रो गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर एवं एटा तुम्हें साउंड मध्य दे परिबो एटा जेकोनसी गोटे साउंड को सिलेक्ट कर। यार प्रीव्यू तुम्हें एटा देखि परिबो से भली द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एठारे आ गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर तुम्हारे इच्छा मुताबिक यार प्रीव्यू मध्य तुम्हें देखि परथिबो। एबे एठारे गोटे साउंड को सिलेक्ट कर से परी तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एठारो आ गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर। तापर यापाई तुम एठारे साउंड सिलेक्ट कर परिबो से परी परवर्ती स्लाइड चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं यापाई एठारो आ गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जाए। ये भाई भाव में तुम्हें इटारे चेक करी परिबो। तापरे इटारे साउंड ऑप्शन रु इटारे तुम्हें साउंड सिलेक्ट करी परिबो जेकोनसी गोटे साउंड को सिलेक्ट कर। से परी पंचम अर्थात शेष स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं यापाई यू आ गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर। जेकोसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर तुम इच्छा मुताबिक एवं एथपाई गोटे साउंड यार सिलेक्ट कर। वर्तमान प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं स्लाइड सरे चेक करने पर F5 बटन को प्रेस कर। या द्वारा स्लाइड शो आरंभ हेबो एवं तुम्हें करितबा चेंजेस गुड़िक एठारे तुम्हारे स्लाइड रे देखि परिबो जो भले तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो। एपरि भाबरे तुम्हें स्लाइड ट्रांजिशन व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारे स्लाइड रे एनिमेशन दे परिबो साउंड दे परिबो एवं ताकु तुम्हें स्लाइड शो रे चेक करी परिबो। एपरि भाबरे तुम्हें याकु व्यवहार करी परिबो एवं चेक करी परिबो जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो। एबे गोटे थोर एस्केप बटन को प्रेस कर। एपरि तुम्हें फॉर्मेटिंग गुड़िक करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समरी स्लाइड रो व्यवहार केमिति करिबो देखाओ एवं एहा करबा द्वारा कोन हेउछि कुह। जदि तुमको समरी स्लाइड तैयारी करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं एही विषय रे सिख। वर्तमान समरी स्लाइड ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें देखि परिबो प्रथम स्लाइड रे एठारे किछि टाइटल अछि जेमबले तुम्हें वीडियो रे देखि परुछ एवं द्वितीय स्लाइड रे कोनोसी टाइटल नाही तेनु प्रथमे
एठारे प्रॉपर्टीज को क्लिक करो, तापरे लेआउट रु टाइटल स्लाइड को क्लिक करो, एवं एठारे किछि टाइटल टाइप करो, जो भली एठारे टाइटल टाइप कराई छि स्माइली, ए भली तुम्हें एठारे किछि टाइटल दे परिबो, से भली तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करो, एवं याकु प्रॉपर्टीज ऑप्शन को जाई लेआउट रु टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट करो, एवं एठारे किछि टाइटल टाइप करो। एभली भाव तुम एटा किछि टाइप करि परिबो, जों भली एठारे वीडियो रे टाइप करा जाय छि ए डायरी। एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे आम पाखरे वर्तमान तीनोटी स्लाइड अछि, जों थरे टाइटल अछि प्रथम द्वितीय एवं तृतीय रे। वर्तमान तुम्हारा कर्सर को इंसर्ट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो, एवं से थरे समरी स्लाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो गोटे नुआ स्लाइड इंसर्ट होई जाय छी, षष्ठ स्लाइड हिसाब रे, जेउ थरे तीनोटे स्लाइड रे जेउ टाइटल रही थिला ता इठारे आसी जाय छी। जेउ भले तुम्हें वीडियो देखि पारु छ एभले तीनोटी स्लाइड रे टाइटल एठारे आसी जाय छी एई गोटिए स्लाइड रे। एई परि भाब रे तुम्हें समरी स्लाइड ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। ता परे तुम्हें तुम्हारा प्रत्येक स्लाइड को टाइटल स्लाइड को चेंज करिबा पई समरी स्लाइड रे थिबा समरी को किपरि व्यवहार करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान समरी स्लाइड को टाइटल स्लाइड रे परिवर्तन करिबा पई आमे एक्सपैंड स्लाइड रो व्यवहार करिबा, एथि पई इंसर्ट मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो, तापर एक्सपैंड स्लाइड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो समरी स्लाइड रे थिबा तीनोटी टाइटल अनुजाई तीनोटी नुआ स्लाइड एठारे इंसर्ट होई जाइछ। जों भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो एठारे तीनोटी नुआ स्लाइड आसी जाइछ तीनोटी टाइटल पई। एई परि भाबरे तुम्हें समरी स्लाइड को एक्सपैंड स्लाइड ऑप्शन व्यवहार करी टाइटल स्लाइड को परिवर्तन करि परिबो। ता परे तुम्हें आउ गोटे नुआ स्लाइड इंसर्ट करो, एवं तुम्हारा डेस्कटॉप रु किंबा डॉक्यूमेंट रु आउ गोटे अलगा जे कोनसी फाइल को इंसर्ट करी देखाओ। ध्यान देबो कि तुम स्लाइड रे सही फाइल एड्रेस रो जगह रे सही फाइल रो नाम आसीबा आवश्यक। जदि तुमको किछ असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान हाइपरलिंक ऑप्शन रो व्यवहार करी कोनसी फाइल को तुम्हारा स्लाइड रे इंसर्ट करिबा पई प्रथमे तुम्हें सही स्लाइड को सिलेक्ट करो जेउथरे तुम्हें फाइल को ऐड करिबा पई चाहुछो। या परे इंसर्ट मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो, तापरे हाइपरलिंक ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो, एही बॉक्स रे एठारे फाइल ऑप्शन ऊपर क्लिक करो, एवं तुम्हारा फाइल केउठारे सेव अछि ताको एठारु सिलेक्ट करो। तापरे ओपन ऑप्शन ऊपर क्लिक करो, एठारे टेक्स्ट जगह रे तुम्हें तुम्हारा नाम किंबा किछि नाम दे परिबो जेउ नाम रे तुम्हें हाइपरलिंक को लगाया पई चाहु छो। तापरे अप्लाई ऑप्शन ऊपर क्लिक करो, या परे क्लोज ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो यह वर्तमान एठारे देखा जाउ नाही, एथि पई प्रथमे एठारे कंटेंट को क्लिक करो एवं या को डिलीट करो, या द्वारा तुम एठारे हाइपरलिंक फाइल को देखि परिबो। या को ओपन करिबा पई कंट्रोल बटन को प्रेस करी या ऊपर बामो बटन को गोटे थरो क्लिक करो माउस एवं टच पैड रो, तुम्हें से फाइल टी को देखि परिबो जो फाइल टी को तुम्हें ऐड करिथिलो।
जो भाई तुम्हें भिडरे देखिपु एवं यहाँ क्लोज कर दियो। यही भाव में तुम्हें हाइपरलिंक ऑप्शन को व्यवहार करी कौन सी फाइल को तुम्हारा फाइल ले ऐड करी पारिबो। वर्तमान तुम्हें सेव ऑप्शन साहाज्य रे तुम्हारा फाइल को एमएस पावर पॉइंट रे सेव करी देखाओ। जदि तुमको एमएस पावर पॉइंट को सेव करिबा पाई किछ असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं एहाकु किपरि करा जाय सिख। वर्तमान तुम्हार फाइल को पावर पॉइंट रे कन्वर्ट करी सेव करिबा पाई प्रथमे तुम्हार कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे विजार्ड ऑप्शन पाख को तुम्हार कर्सर नियो। एठारे डॉक्यूमेंट कन्वर्टर ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस उपर क्लिक कर। तापरे पावर पॉइंट डॉक्यूमेंट उपर क्लिक कर। तापरे एठार थिबा नेक्स्ट ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। या परे जेतु आम एठारे टेम्पलेट्स को व्यवहार करिबा नाही तेणु एठारे याको एठारे क्लिक करी याको डिजेबल कर एवं एठारे डॉक्यूमेंट को क्लिक कर। एठारे तुम्हें कौन सी फाइल को इंपोर्ट मध्ये करि परिबो एठारे क्लिक करी। एठारे तुम्हें कौन सी फाइल को इंपोर्ट करि परिबो मध्ये एबे एठारे सेव करिबा पई एठारे गोटे थर क्लिक कर। तापर डेस्कटॉप उपर क्लिक कर जेतु डेस्कटॉप रे हमें सेव करिबा। तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर। या परे नेक्स्ट उपर क्लिक कर। तापर कन्वर्ट उपर क्लिक कर। या द्वारा तुम्हार फाइल टी सेव होई जिवो। एबे क्लोज उपर क्लिक कर। या को चेक करिबा पई प्रथमे फाइल टी को मिनिमाइज कर एवं तुम्हें से ही फाइल टी को तुम्हारे डेस्कटॉप रे देखि परिबो जहाँ को तुम्हें पावर पॉइंट रे सेव करी थिलो। एही परि भाबरे तुम्हें तुम्हारे फाइल को कौनसी फॉर्मेट को परिवर्तन करि परिबो। वर्तमान तुम्हारा फाइल रो साइज फाइल रो जगह फाइल रो डाटा इत्यादि विषय रे कुहो एवं एही वीडियो को देखो जदि तुम्हें यार उत्तर सठिक देछ। वर्तमान तुम्हारा फाइल रो डिटेल्स जानिबा पई अर्थात फाइल संबंध में सूचना जानिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे प्रॉपर्टीज ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे जनरल ऑप्शन उपर क्लिक कर। एठारे तुम्हें देखिपार तुम्हार फाइल रो नाम फाइल रो टाइप एवं फाइल रो लोकेशन केउं जगह रे सेव होईछि फाइल रो साइज केते एवं केबे याकु क्रिएट करा जायतिला अर्थात तयारी करा जायतिला केबे याकु मॉडिफाई करा जायतिला एठारे या विषय सूचना पाई परिबो। भाव में तुम्हें प्रॉपर्टीज ऑप्शन साहाज्य रे तुम फाइल संबंध में सूचना पाई परिबो। आज क्लास एठारे शेष हला। तुम्हें तुम्हारा फाइल को बंद कर एवं तापरे तुम्हें तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भाव में बंद कर। आज क्लास रे तुम्हें समस्ते इम्प्रेस रो एडवांस ऑप्शन गुड़िक विषय अभ्यास करिलो। तुम्हें समस्ते परवर्ती क्लास रे उपस्थित रहिबो जेमिति कि तुम्हें समस्ते जानिछो परवर्ती क्लास रे तुम्हें समस्ते गोटे प्रैक्टिकल परीक्षा देबो। जदि कौनसी छात्र प्रैक्टिकल परीक्षा पई अनुपस्थित रहिबे तेबे सेही छात्र कंप्यूटर शिक्षा द्वारा जो लिखित परीक्षा करा जिवो से भाग नहीं पारे ना।
कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।